हमेशा अच्छे बनना जरूरी नहीं, क्योंकि इस दुनिया में सबको खुश करना नामुमकिन है। तुम चाहे जितने भी सच्चे रहो, लोग तुम्हें फिर भी गलत समझेंगे। तुम दिल से निभाओगे, फिर भी लोग तुम्हें छोड़ देंगे। तुम भरोसा करोगे, फिर भी लोग तुम्हारा इस्तेमाल करेंगे। और फिर तुम सोचोगे, मेरी गलती यही थी कि मैं अच्छा था। सच तो ये है, कुछ लोगों के लिए तुम कितना भी अच्छे बन जाओ, वो तब भी तुम्हें बुरा ही कहेंगे। इसलिए अच्छे बनो, लेकिन वहां तक जहां तक तुम्हें खुद को खोना ना पड़े, हर किसी के लिए मत बदलो। क्योंकि जिन लोगों को तुम्हारी कदर होगी, वो तुम्हें वैसे ही अपनाएंगे जैसे तुम हो।